कंदकासव आपके लिए वरदान क्यों है? यदि आप जानना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पे हैं। नमस्कार, लाइफ विद डॉक्टर नवीन यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। मैं हूं नवीन, मैं एक हेल्थ काउंसलर और प्राकृतिक चिकित्सक हूं। आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कंदकासव के बारे में, क्योंकि ये ऑर्गेनिक फार्मिंग के द्वारा उगाई गई जड़ी बूटियों का सिर्फ है। यह आपके लिए वरदान है, क्योंकि आप इसको पुरानी खांसी, पुराना बुखार, सांस फूलने की बीमारी, टीबी की बीमारी, अस्थमा की बीमारी, या फिर आपको कफ है और आप लंबे समय से इस बीमारी से जूझ रहे हैं, तो आप इसका सेवन कर सकते हैं। इसमें बिल्कुल ऑर्गेनिक फार्मिंग के द्वारा उगाई गई जड़ी बूटी यूज की जाती है, जैसे अदरक, कनक, वसा, पीपली, शहद। आज के लिए इतना ही। यदि वीडियो ज़रा सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू सो मच।